क्या सोचा ये टिपिकल ओवरपावर्ड हीरो की एक इसेकाई स्टोरी है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसका हीरो एक शेफ होने वाला है। मुकुदो को मिली एक ऐसी यूनिक स्किल, गॉड लेवल ऑनलाइन ग्रोसरी शॉपिंग। अमेज़न प्राइम ने इसेकाई को कॉन्कर कर दिया उसका असली सुपर पावर, बटर चिकन और रामेन बनाना। प्लॉट ट्विस्ट ये है, हीरो नहीं, उसके पेट के लिए लड़ने वाले मिथिकल बीस्ट ही असली हीरोज। एक वॉल्फ गॉड है जो उसकी करी के लिए सिंप करता है। दुनिया बचानी है, पहले डिनर तो बना लो। अगर आपको फूड नेटवर्क और फैंटेसी एनीमे दोनों पसंद है तो ये आपकी नेक्स्ट फेवरेट शो है। लाइक करो और बताओ कमेंट में किस किस को चाहिए ऐसी स्किल।